हेलो एवरीवन, अगर आप लालगढ़ की तरफ से हल्द्वानी या फिर रुद्रपुर जाने की सोच रहे हैं तो आप यहाँ आने से पहले एक बार ये वीडियो में देख लीजिए। यहाँ जितना ज़्यादा पानी भरा हुआ है, इससे ज़्यादा आप पीछे दिम्मकट्टा के रास्ते से चले जाइए या फिर और किसी रास्ते से चले जाइए, क्योंकि यहाँ खतरा काफ़ी ज़्यादा है। और ऐसे खतरे में आपको यहाँ बिजली के पोल भी है तो इसमें करंट आने का भी डर है, तो इसलिए दिल से जितना हो सके अपने घर पे रहिए और डीएम से बोलिए कि आज की छुट्टी कर दो सारे सरकारी कर्मचारी की।